हाय दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा YouTube चैनल पर नेचर एंड एनिमल विद शेख अतीक। दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोगों के सामने अपने न्यू वीडियो के साथ। दोस्तों मैं आ चुका हूँ कुरैश गोट फार्म में, जो बेस्ड है देवरिया उत्तर प्रदेश में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर असलम कुरैशी जी है। रिक्वेस्ट आई कि नया लॉट फार्म में आ चुका है। काफ़ी बेहतरीन उम्दा नस्ल के बर्बरी बकरी अवेलेबल है अभी इनके फार्म में एट वेरी रीजनेबल प्राइस। कलर कॉम्बिनेशन देखे, काफ़ी खूबसूरत कलर के जानवर अवेलेबल है। चॉकलेट एंड वाइट का कॉम्बिनेशन देखे, इस जानवर को देखे, बच्चे से लेकर बड़े तक अवेलेबल है इनके फार्म में। और कुरैश गोट फार्म बर्बरी के लिए फेमस है। बहुत अच्छे उम्दा नस्ल के जानवर ये रखते हैं अपने फार्म में। फिलहाल वीडियो में जो आप सब बकरी देख रहे हैं ये 2 से 4 दांत की है सभी। एंड वन मोर थिंग मैं बताना चाहूंगा, ये सारी प्रेग्नेंट है, गाभिन बकरी है, अवेलेबल फॉर सेल। वेट अराउंड 25 से 30 किलो के आसपास का है। इसे देखे दोस्तों, काफी खूबसूरत है। मुंह की कटिंग देखे, बर्बरी प्योर ब्रीड, मैं कहूंगा उम्दा नस्ल के जानवर अभी इनके फार्म में अवेलेबल है बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। आप बुकिंग नंबर पर कॉल करें, फर्दर डिटेल्स की जानकारी सभी मिल जाएगी। ट्रांसपोर्ट की दिक्कत की कोई बात नहीं है, घर बैठे पसंद कीजिए एंड ऑर्डर कीजिए। दोस्तों इस वीडियो में ये देखें, और एक मेल इस वीडियो में अवेलेबल है, मेल आंदुल। ब्रीडिंग पर्पस के लिए काफ़ी लाभदायक, काफ़ी फायदेमंद सौदा हो सकता है। 6 दांत का है, 40 किलो वजन है एंड इस पे भी ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। ट्रांसपोर्ट के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों बेझिझक आप ऑर्डर कीजिए। और दिनों पे मैं क्या करूंगा, कुछ दिनों बाद में एक पर्टिकुलर ट्रांसपोर्ट रिलेटेड में वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं दिखा सकूंगा कि कुरैश गोट फार्म में कस्टमर सेटिस्फैक्शन रेटिंग काफ़ी हाई है, कोई किस्म का प्रॉब्लम्स नहीं होता है। आप आसानी से घर बैठे ऑर्डर कीजिए, जानवर आपके लोकेशन पे पहुंच जाएगा। प्राइस की जानकारी इस वीडियो में नहीं दी जा रही है। फर्दर डिटेल्स के लिए बुकिंग नंबर पर आप कांटेक्ट करें। और इनके आगे बहुत सारा मैंने वीडियो बनाया है, उस सभी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। बहुत ही खूबसूरत जानवर है, बकरी से लेके आंदुल तक देखे, प्योर क्वालिटी, प्योर ब्रीड लाइन का है। सो दोस्तों फर्दर डिटेल्स के लिए कॉल करें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।